अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। हम भी बिल्कुल ठीक हैं, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। तो वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज की वीडियो में एक बहुत ही ज़बरदस्त ऑयल की रेसिपी आपसे शेयर कर रही हूँ। हर घर में बच्चों को फ्लू और खांसी की शिकायत रहती है। सर्दी स्टार्ट होते ही बच्चों को जितना भी सर्दी से बचा लिया जाए उनको खांसी हो ही जाती है। तो उसके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त ऑयल है। इसके लिए आपने कोई भी पैन लेना है। पैन नॉन स्टिक का ना हो तो अच्छी बात है। उसमें हाफ कप आपने ऑयल का ले लेना है, सरसों का ऑयल आपने लेना है। और उसके अंदर ये 3 से 4 टेबल स्पून जो है ना ऑलिव ऑयल के डाल लेने हैं। इनको थोड़ा सा आपने गर्म करना है, बिल्कुल लो फ्लेम रखना है, बिल्कुल लो फ्लेम रखना है। ये तकरीबन 10 मिनट इस ऑयल को तैयार होने में लगेंगे, लेकिन पूरी सर्दी में ना बच्चों को खांसी नहीं होगी। उसके बाद 8 से 10 देसी लहसुन के जवे लेकर उनको इस तरह से पीस लेना है। जब वो मोटे मोटे से पीस से जाएंगे ना, तो फिर उसके अंदर फिर वो लहसुन के जवे ना इस ऑयल में डाल देने। बिल्कुल लो फ्लेम रखना है। और अगर आप तेज़ फ्लेम रखेंगे ना तो ये फ़ौरन से जल जाएंगे और काले हो जाएंगे। हमने करना मकसद हमारा ये है कि ये जो लहसुन के जवे हैं ना, इनकी सारी तासीर इस ऑयल के अंदर आ जाए। तो जब वो आहिस्ता आहिस्ता पकेंगे ना, तो तासीर सारी की सारी ऑयल के अंदर आ जाएगी। तो इस तरह लो फ्लेम पे ना इनको डालना है कि डालते साथ आहिस्ता आहिस्ता जो है ना वो इसके कॉर्नर्स ब्राउन होना शुरू हो जाएंगे। जब ये अच्छे तरीके से सारे के सारे ना ब्लैक होना शुरू हो जाएं, तो उसके बाद हमने क्या करना है कि 1 टेबल स्पून भर के हमने डाल लेनी है इसके अंदर देसी अजवाइन। ठीक है। और इस देसी अजवाइन को भी इसके अंदर जो है ना वो जला लेना है। आहिस्ता आहिस्ता लो फ्लेम पे ना ये इसके अंदर जल जाएगी। और थोड़ा सा इसके अंदर बिल्कुल हींग का पाउडर इसके अंदर डाल लेना है और 2 से 3 मिनट मज़ीद इसको पकाना है। और उसके बाद ना इस ऑयल को ठंडा कर लेना है। ये ऑयल इतना ज़बरदस्त है कि इस ऑयल को आयशा को जब थोड़ी सी भी सर्दी लगती है, मैं इस ऑयल को ना थोड़ा सा नीम गर्म सा करती हूँ और आयशा के पाँवों के ऊपर लगा देती हूँ, चेस्ट पे लगा देती हूँ। और आयशा दूसरे दिन ही जो है ना आयशा बिल्कुल ठीक हो जाती है। उसके बाद कोई भी मेटल का आपने इस तरह कंटेनर ले लेना है या बॉक्स लेना है या कटोरी ले लेनी है। ये ऑयल छान के इस तरह से चाय पोनी में और इस मेटल के कंटेनर में डाल के और कवर करके रख लेना। मेटल के कंटेनर में डालने का मकसद ये है कि जब भी आप इसको इस्तेमाल करें उससे पहले थोड़ा सा आप गर्म कर लें। अगर कोई प्लास्टिक का बर्तन होगा तो फिर आप उसको गर्म नहीं कर सकें। अच्छा जी, तो यहाँ पे मैं जो हूँ वो शादी की, जैसे कि मैंने आपसे शेयर किया था कि मेरे हस्बैंड की कज़न की शादी है, तो उसके लिए मैं जो है वो हेयर डाई कर रही हूँ। तो ये शादी की प्रेप्स आपसे शेयर कर रही हूँ जो कि मैं करती हूँ और मेरे ख्याल से तमाम लेडीज़ जो हैं वो करती हैं किसी भी फंक्शन वगैरह पे जाने के लिए। अच्छा, मैं ना पहले और शादी से पहले मैं बिल्कुल भी जो है वो हेयर डाई नहीं करती थी और मेरे बाल बिल्कुल भी ब्लैक नहीं थे। मेरे बाल ब्राउन थे, नेचुरल से ब्राउन थे, मगर कोई भी बाल ना मेरा वाइट नहीं था बीच में। लेकिन शादी के बाद मुझे एक मरतबा शौक़ हुआ, मैंने स्टिकिंग करवाई और उसके बाद से ऐसा मसला बना कि बीच में इतने ज़्यादा ग्रे हेयर और वाइट हेयर का प्रॉब्लम होना शुरू हो गया कि अब मैंने कहीं भी जाना होता है ना तो फ्रंट पे तो इतने नहीं है, लेकिन सेंटर पे ना मेरे बाल बहुत ज़्यादा वाइट हो गए। तो अब मुझे कहीं भी मैंने जाना होता है तो हेयर स्टाइल बनाने के लिए मुझे ना ज़रूर डाई करना ही पड़ता है। तो बस ये हेयर डाई ना एक मरतबा कर लो तो बस उसके बाद जो है ना बंदे को इसके साथ करता ही रहना पड़ता है, छोड़ नहीं सकते आप इसको। इसके अंदर क्योंकि केमिकल्स होते हैं, वो बाल एक मरतबा ख़राब हो जाए ना तो फिर बिल्कुल ही ख़राब हो जाते हैं। और मैंने देखा है कि अगर आप हेयर टाइज यूज़ करते रहे ना तो बालों का जो एक शाइन होती है तो वो भी ख़त्म हो जाती है। अच्छा जी, तो गार्नियर का नेचुरल ब्राउन कलर मैं यूज़ करती हूँ और इसको ना मिक्स करने के बाद कम से कम 2 से 3 मिनट ज़रूर रखना चाहिए ताकि ना ये अच्छे तरीके से ना बिल्कुल होमोजीनियस एक मिक्सचर बन जाए। तो ना और उसके बाद ना मैंने ग्लव्स पहन लिए और हस्बैंड की एक पुरानी शर्ट मैंने रखी हुई है, हमेशा वही पहन के ना मैं हेयर डाई करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने जो है वो डाई अपना कर लिया, सारे बालों में लगा लिया और उसके बाद मैंने शावर कैप पहन ली और उसके बाद जो है ना ये अच्छा, मैंने ना यहाँ पे आपसे एक शेयर करनी है, कुछ मैं प्रोडक्ट्स लेकर आई थी मेकअप की। तो ये मैं लेकर आई थी डिवॉटसन से बेसिकली। एक मैंने ये लिया है ये एसटी लंदन का ना ये डुअल वेट एंड ड्राई कॉम्पैक्ट पाउडर है और इसका जो शेड है ना ये आइवरी है। मैंने इसके बहुत अच्छे रिव्यूज़ पढ़े हैं कि ये बहुत
अच्छा पाउडर है, और लेकिन मैं इसको ना फर्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ। मैंने सुना है और मैंने इसको ना यूट्यूब पे भी सर्च किया तो बहुत अच्छे इसके रिव्यूज़ थे कि ये बड़ा अच्छा पाउडर है। तो अब देखते हैं कि ये कैसा है। इसके बाद ही मैंने एक छोटी सी सीज़र लिया आईब्रोज के लिए, और ये फ्लोरमार का ना मैंने एक नील कलर लिया है, इसका नंबर है 27। बहुत अच्छा कलर है ये, मोव सा। और ये ना ये वहाँ पे सेल लगी हुई थी रिवॉर्डसन पे, इम्बाला के ये क्रेयॉन्स थे 2800 का। ये बहुत एक्सपेंसिव क्रेयॉन है भाई, लेकिन इसका कलर बहुत ही प्यारा है, बड़ा अच्छा शेड है। अच्छा, उसके बाद मैंने आपसे एक बहुत ही ज़बरदस्त ना फेस मास्क की रेसिपी शेयर करनी है। ये फेस मास्क इतना अच्छा है ना कि बस मतलब ऑल इन वन है ये। स्किन की हर टाइप के लिए, हर प्रॉब्लम के लिए, पिगमेंटेशन हो स्किन पे, अगर स्किन पे ब्लैक हेड्स हैं, स्किन डार्क है, स्किन पे पैचेस हैं, तो उन सब प्रॉब्लम्स के लिए ना ये एक वन सॉल्यूशन है। मतलब इस एक मास्क से ना आपकी स्किन इतनी ग्लो करेगी, और एक ही बार के इस्तेमाल से ना स्किन का मतलब अच्छी हो जाएगी, ग्लो करेगी, स्किन से जहाँ टैन्स ख़त्म हो जाएंगे, बहुत अच्छी स्किन हो जाएगी। तो मैंने जब भी किसी फंक्शन पे जाना होता है ना, तो उससे पहले मैं ये मास्क ज़रूर यूज़ करती हूँ। अब जैसे कल अगर शादी है ना या कोई फंक्शन वगैरह, तो एक दिन पहले आप ये बना के इस्तेमाल कर लें, और आप यकीन करें इससे मेकअप इतना अच्छा, इतना फ्लॉलेस मेकअप हो जाता है, और स्किन इतनी अच्छी हो जाती है ना कि उसके बाद किसी और चीज़ की ज़रूरत ही नहीं रहती। अच्छा, इसके लिए मैंने क्या किया, मैंने ना योगर्ट रखी होती है इस तरह से, वो 1 टेबल स्पून 2 टेबल स्पून मैंने योगर्ट की डाले हैं, 1 टेबल स्पून जो है ना वो मैंने चावलों का आटा डाला है, थोड़ा सा इसके अंदर मैंने हनी डाला है, और 1 लेमन का जूस मैंने इसके अंदर डाला है। हनी जो है वो कम इसलिए डाला है क्योंकि अगर आप ज़्यादा हनी डालेंगे ना तो ये बिल्कुल पैची पैची सा हो जाएगा, मास्क नहीं रहेगा। इस तरह बनाने के इस बाद ना इसको कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दें, क्योंकि चावल का आटा है तो वो जो है ना उनको सॉफ्ट होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। बस उसके बाद आप लगाएं, इसको लगा के 2 मिनट के लिए छोड़ें, और उसके बाद ना हल्के हल्के हाथों से मसाज करते रहें इस तरह सर्कुलर मोशन में, और फिर उसके बाद नीम गर्म पानी से धो लें। इतनी अच्छी स्किन हो जाएगी, एक ही बार के इस्तेमाल से ना स्किन ग्लो करेगी, और स्किन पे से सब ब्लैक हेड्स निकल जाएंगे, स्किन का कलर इतना अच्छा हो जाएगा, सर्दियों में बहुत ही अच्छी हो जाएगी। किसी भी फंक्शन पे जाने से पहले ना मैं एक मरतबा ये मास्क ज़रूर यूज़ करती हूँ। अच्छा जी, तो आयशा ने ना आजकल एक नया काम शुरू किया हुआ है। इसको मैं इस चेयर पे बिठाती हूँ, और ये ना बार बार मुझे कभी इधर होती है कभी उधर होती है, और फिर मैं डरती हूँ कि ये कहीं गिर ना जाए। तो यही था जी आज का व्लॉग, होपफुली आपको पसंद आया।